Let's make cold coffee and this is for the first time I am making cold coffee at home. I remember जब मैं कॉलेज गई थी तब मैंने पहली बार कोल्ड कॉफी पिया था एंड तब से I just love cold coffee. Firstly I took कांच वाली ग्लास and then I added coffee, sugar and थोड़ा सा पानी and then I whisk it for some time. और फिर मेरे आइस ट्रे में एक ही आइस था तो मैंने एक ही आइस ऐड कर दिया. And please don't judge me for this my glass decoration. मुझे पता है ये बहुत गंदा हुआ है. और फिर मुझसे ये दूध का पैकेट नहीं खुल रहा था तो मैंने अपने दांत से खोल लिया. मैं एस्थेटिक बनने की पूरी कोशिश कर रही हूँ पर बन नहीं पा रही. एंड लास्टली मैंने थोड़ा चॉकलेट सिरप ऊपर से डाला था और ऐसे कुछ बन के रेडी हो गया है मेरा कोल्ड कॉफी. एंड ओवरऑल ये कुछ ऐसा दिख रहा था. मेरी मम्मी ने कभी कोल्ड कॉफी ट्राई नहीं किया था तो मैंने उन्हें ट्राई कराया और उन्हें काफी अच्छा लगा. और कैमरा ऑफ होते ही ना सारा कोल्ड कॉफी मम्मी ही चट कर गई. चलो मैं तो अपने लिए दूसरा कोल्ड कॉफी बनाने जा रही हूँ. बाय.